में। कौन आप? कौन? ऊंचे टीले वाले मंदिर का छोटा पंडित। तो मैं क्या करूं? मैंने सुना है अफ्रीका से ओ दूर से पागल डॉक्टर आया है। हाँ मैं ही हूँ तो। मेरी एक शंका है। तो जाके बजाओ ना कि मैं पागल हूँ। कौन कहता है तुम पागल हो? लोग कहते हैं मैं बदला बदला सा लगाता हूँ। आपका क्या ख्याल है मंत्री जी? ओ मैं मंत्री नहीं हूँ, डॉक्टर हूँ, डॉक्टर। अरे तुम और उड़ाओ, लेकिन ये तो बताओ मैं बदला बदला सा लग रहा हूँ क्या? हाँ कुछ तो गड़बड़ है। तो सुधारो। दुर्गाष्टमी के बाद आना। जाओ दुर्गाष्टमी के बाद आना। जाओ और सुनो जरा दूर से वहीं से पानी से बच के रहना। पानी से खतरा है तुम्हें। पानी से बच के रहना। पानी से खतरा है तुम्हें। धन्यवाद। पानी पानी पानी। दोस्तों, जिंदगी का हर दिन इंसान के दिलो दिमाग में अच्छे या बुरे होने की छाप छोड़ते हुए इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाता है। उसी में 26 जनवरी 2001 दिन शुक्रवार भी है, जिसे हम आप चाहकर भी नहीं भुला पाएंगे, क्योंकि उस दिन की सुबह पूरा हिंदुस्तान गणतंत्र दिवस मनाने की तैयारी कर रहा था। गुजरात प्रांत के भुज शहर में भी कई स्कूलों के बच्चे उल्लास से ध्वजारोहण के साथ राष्ट्रगान गाने की तैयारी में लगे थे कि अचानक कुदरत के कहर में आए प्रलयकारी भूकंप ने नौनिहाल बच्चों को मौत की गोद में सुला दिया था और उस दिन का गणतंत्र अधूरा का अधूरा ही रह गया। मैं उन्हीं नौनिहालों की श्रद्धांजलि में अपने पिता के सौजन्य से निर्मित एक छोटा सा गीत अधूरा गणतंत्र समर्पित करती हूँ। गुजरात में जयंती आजाद हिंद की मनाने को भुज शहर में वितान तन गए। कुदरत के एक कहर में भूकंप की लहर में गाना था गीत जिनको खुद गीत बन गए। गाना था गीत जिनको खुद गीत बन गए। जय हिंद में जला था गुलामी का पतंगा, लहरें उठी थी हिंद में लहरा था तिरंगा। सुनाएंगे हर किसी को आजादी का वो मरम, गाएंगे गीत जनगण हम वंदे मातरम। देकर ना कुछ अधर को लेकर वो सब जिगर में, देकर ना कुछ अधर को लेकर वो सब जिगर में, छोटे से एक कफन के वो मीत बन गए। गाना था गीत जिनको खुद गीत बन गए। खुदा जाने क्या उनमें उस दिन कमी थी, नीचे थे जिस दिन वो ऊपर जमी थी। सो गए साथ लेकर आजादियों के सपने, वे हमें छोड़ खंडहर बर्बादियों के अपने। रहा न याद कुछ भी अपने पराए उनको, रहा न याद कुछ भी अपने पराए उनको, वो हर किसी की यादों में भीत बन गए। गाना था गीत जिनको खुद गीत बन गए। वो तो सुहानी रात थी ना कि वो सवेरा, वो तो सुहानी रात थी ना कि वो सवेरा। लूटा जो भुज की बस्ती लूटा था बसेरा, कुछ तो गया सभी का सब कुछ गया किसी का, माना जिसे जो सब कुछ हुआ न वो उसी का। गमों का गहरा सागर सौगात में हमें दे, गमों का गहरा सागर सौगात में हमें दे। वो आने वाले कल के अतीत बन गए। गाना था गीत जिनको खुद गीत बन गए। गुजरात में जयंती आजाद हिंद की मनाने को भुज शहर में वितान तन गए। कुदरत के एक कहर में भूकंप की लहर में गाना था गीत जिनको खुद गीत बन गए। थैंक यू। So hi everyone, I'm Chetna Gupta from first year. So see, when we joined college, we all thought that we are in love with maths, but with time in college, we realized that love is falling. So I have written a poem. I have dedicated a poem to maths. So the title of the poem is "मैं बेखबर थी."
Okay, so I'm I guess, please kindly turn off your You are video. not audible. sorry. You are now you are Chetna, you audible. continue. Earlier You you were continue. not audible. I was talking about others. They were Yeah, I'm continuing. सुनो सुनो, मैं नहीं जानती कि ये किस पल हुआ, बस होता ही गया। मैं बेखबर थी इस बात से कि तुम 12th के डिफरेंशियल इक्वेशन के एक छोटे से चैप्टर से पूरी एक यूनिट ही खड़ी कर दोगे, कि तुम 12th तक बिताए हर लम्हे में रटे हर कॉन्सेप्ट को दीपाक्षी मैम की क्लास में बुलाने को कहोगे। मैं बेखबर थी कि तुम लिमिट्स की हर क्वेश्चन में उलझन को किसी और से सुलझवाने लगोगे, कि तुम मेरे प्यार को भुलाकर श्रेया और लारा दी जैसे टॉपरों को रासाने लगोगे। मैं बेखबर थी कि तुम मुझसे ज्यादा किसी और को प्यारे लगोगे। सुनो सुनो, एक सच बताऊं, उस अंग्रेजी गिटपिट वाली क्लास में तो मैं हूँ हर बार सजाया करती, और उस पीटीपी की क्लास में तो हर बार बंक मारती। बस तू ही है जिसकी हर कैलकुलस और अलजेब्रा की क्लास में ना अपन की प्रेजेंट लगती। और फिर भी तू मेरे इश्क की गहराइयों को उन टॉपर से नापता, वो हर टॉपर जो मेरी मोहब्बत को मार्क्स से मेजर करता। सुनो सुनो, मेरी चाहत है कि हम अपने इश्क का ग्राफ ना कंटिन्यूसली इंक्रीजिंग बनाएं, कि हम अपने प्यार भरे हर लम्हे को एक एलिमेंट मानकर इनफाइनाइट सेट बनाएं, और उस प्यार भरे सेट पे ना एक किताब लिख जाएं, जिस किताब पे सेकंड सेम के बच्चे रियल सा एनालिसिस करते करते असली सेम का सिलेबस ही भूल जाएं, और जब उनके पापा ना उनसे फेल होने पे ना पढ़ने का कारण पूछे, तो हमारे इश्क पे लिखी उस किताब का जिक्र कर जाएं। सुनो, कह दो ना कि तुम भी मुझसे ही इश्क करोगे। आईआईटी एग्जाम में आए हर क्वेश्चन में लफ्ज बनकर आंसर शीट पर बहोगे। वैसे सच कहूँ तो चाहे ये प्यार एक तरफा ही रह जाए, तो मुझे बेइंतहा मोहब्बत ना कर पाए, तब भी एमएससी करके एक बार फिर से खुद का दिल तोड़ लूंगी, प्लेसमेंट ना लगने पर किसी कोने में जाके रो लूंगी, पर तुमसे मोहब्बत न करना छोड़ूंगी, न छोड़ूंगी, न छोड़ूंगी। थैंक यू। Hello everyone. So my first poetry is titled as मेरे पिता. So I'm going to start. मेरे पिता ही मेरे ईश्वर है, मेरे पिता ही मेरे भगवान है, वही मेरे करता धरता है, वही मेरी जान है। वो है तो जिंदगी में खुशियों की भरमार है, नहीं तो दुख का भंडार है। वो है तो सारी ख्वाहिशें पूरी होती हैं, नहीं तो सारी मन्नतें अधूरी रहती हैं। दिखाते हमेशा मुझे प्यार हैं, अगर झलक जाए तो अंदर कठिनाइयों की बौछार है। वो ही मेरी दुनिया है, वो ही मेरा संसार है, वही मेरे शरीर की रक्तधार है, वही मेरा प्यार है। वो है तो जिंदगी आसमान चूमती है, नहीं तो खाने को ढूंढती है। उनकी वजह से खुशी ही खुशी है, कहीं ना दुख का नामो निशान है, वो ही मेरी शान है। मेरे पिता ही मेरे ईश्वर हैं, मेरे पिता ही मेरे भगवान हैं। तो द सेकंड पोइट्री इज टाइटल्ड एज पिता का दर्द। अपनी चाहत को ठुकराते देखा है, गमों को अपनाते देखा है। मैंने अपने पिता को धूप में कमाते देखा है, नींद को त्यागते अपने बच्चों को सुलाते देखा है। मैंने अपने पिता को रात में जागते देखा है, उनको बिखरते उनको तड़पते देखा है। मैंने अपने पिता को अकेलेपन में रोते देखा है। प्यार जताते मेरी कामयाबी के सपने सजाते देखा है, मासूम से चेहरे पर दर्द को छुपाते देखा है। आंखों में नमी प्यार बरसाते देखा है, मैंने अपने पिता को अक्सर दर्द में मुस्कुराते देखा है। 2 more lines for him. अपनी जरूरत को भुलाकर मेरी सारी जरूरत पूरी करते हैं वो, बहुत खुशनसीब हैं वो लोग जिनके घर प्यारी मूरत हैं वो। नाउ फ्यू पोएट्रीज ऑन माँ एंड द टाइटल इज मेरी माँ। जिंदगी की फुलवारी है माँ, खुशियों की किलकारी है माँ, दुश्मन के लिए चिंगारी है माँ, बच्चों को सबसे ज्यादा प्यारी है माँ। हमारे बचपन की सवारी है माँ, मुझे सबसे ज्यादा प्यारी है माँ। मेरे जीवन की समझदारी है माँ, मुझे बचाने के लिए तलवार की तेज धारी है माँ। मुझे सबसे ज्यादा न्यारी है माँ, मुझे सबसे ज्यादा प्यारी है माँ। मेरे साथ काम करने वाली सहकारी है माँ, हम सबकी दुलारी है माँ। मेरे लिए दुनिया सारी है माँ, एक सशक्त नारी है माँ, मेरी छोटी बड़ी होशियारी है माँ। मुझे सबसे ज्यादा प्यारी है माँ। 2 लाइन्स पर हर। अपनी नींद उड़ाकर मुझे गहरी नींद क्यों सुलाती हो तुम, इतने गम होने के बावजूद क्यों अपना दर्द छुपाती हो तुम। कमिंग टू द कोट फॉर माँ।
सांसें भी कई बार माँ से सांसें उधार लेती हैं, पतझड़ भी माँ की मुस्कान से बहार लेती है। माँ ही एकमात्र फरिश्ता है संपूर्ण सृष्टि में, हर सांस माँ की वजह से ही तो धरती पे आकार लेती है। नेक्स्ट कोट इज, सोचा थोड़ा निभाऊं अपना फर्ज, माँ थोड़ा चुकाऊं तेरी ममता का कर्ज। निकला ढूंढने और मैं अपनी इच्छा पूरी करने पे अड़ गया, पर माँ इस जहां में तेरा स्नेह रखने को तो आसमान भी कम पड़ गया। नेक्स्ट पोइट्री इज ऑन बहन एंड द टाइटल इज बहन का प्यार। मेरी जिंदगी का अभिन्न अंग है बहन, मेरी हर छोटी बड़ी मुश्किल में संग है बहन। खुशियों की प्रसंग है बहन, घर की प्यारी उमंग है बहन। कभी कभी छोटी छोटी गलतियां छिपाती है, लेकिन बड़ी गलती होने पे चिल्लाती है। हर अच्छे काम पे मुस्कुराती है, घर की चार दीवारों को महकाती है। बड़ी बहन ने उंगली पकड़ा के चलना सिखाया, छोटी बहन ने साथ खेलने पे देख के मुस्कुराया। नींद ना आने पे बालों को सहलाया, खुद को काम हो तो रात रात भर जगाती है वो, मेरे काम होने पे सो जाती है वो। पापा से पिटवाने की साजिश रचाती है वो, लेकिन जब पिटने की बारी आए तो सबसे पहले बचाती है वो। ये लाइन आप सही से सुनिएगा। माँ जैसा तो नहीं लेकिन अच्छा खाना बनाती है वो, फिर एक दिन सारे पलों को सजोकर पराये घर लेकर चली जाती है वो। अब एक पोइट्री है जो सोसाइटी का करंट सिनेरियो दिखा रहा है। कोई पिता नहीं चाहता अपनी बेटी के पंख काटना, पर क्या करे डरता है वो आसमान में उड़ रहे उन बाजों से। कोई माँ नहीं चाहती अपनी बेटी को घर में कैद करना, पर क्या करे डरती है वो बाहर घूम रहे उन हैवानों से। कोई भाई नहीं चाहता अपनी बहन पे बंदिशें, पर क्या करे डरता है वो उन बेवकूफ दरिंदों से। हर लड़की चाहती है उड़ान भरना, पर क्या करे डरती है वो समाज के उन तानों से। थैंक यू, दैट्स इट। So, hi everyone. I'm Akshita and I'm here to talk about love. No, I'm not going to tell you that love is not worthy and that it doesn't work out in the end. Instead, you will feel love nostalgia through my poetry. So, get ready to turn up today. You will be hearing something that you all have felt at some point in your life. So, let's start this trip. And the title is There's Someone for Everyone. Where do they come from? All the chemicals in our brain, the matters of the heart that remain unexplained. The deeper you dive, the more there is to learn that there's got to be someone for everyone. Every moon has its sky, a partner to accompany a magpie on its flight to Wonderland, a comb for a tangled hair, like a biker looking for a pillion, or an influencer to hit a million. If you look closely, life can be fun, cause there's got to be someone for everyone. So here's to the criers and the lonesome hearters, the psychopaths who get full by just eating the starters, the ones for whom the sun has stopped shining, whining, and seems like the safest escape. It's okay to feel like disgrace from time to time. Whether the road ahead is bleak or you feel like an absolute freak, you can always right swipe to the idea of moving on, letting go, and coming home. But just in case it doesn't fit, like a piece from Scrabble in a jigsaw puzzle, like a pair of mismatched socks. It's like looking for stars in a moonless sky. It's okay if Cinderella couldn't be found because she was too busy dancing. And knowing the answer, it's alright. But still asking why? Why so? Remember, there's always someone for everyone if you are there for you. It's okay to take a chance or to feel completely blue. For life goes on until it's done, and there's got to be someone for everyone, someone for everyone. Thank you.